गांधी जोर से मार आराम करके जाएगा बांग्लादेश। हाँ बांग्लादेश क्या ठीक है। जमाने 150 लोग देखा और किसी जमाने में 1 रुपये का भी देखा। आज की माँ की दी है मुर्गी बच्चा भी दे रही है। अंडों में बैठ गई है वो। हाँ बच्चा भैया थोड़ा नीचे आइए। मैंने झंडा देखा ही। अरे एक कटकरी मारे अरे नीचे से निकाल के मार एक रोमालो लोग क्या आपको कहना चाहते हैं? आज हमारा आता चिकन यहाँ पर काम करवाया